राम राम, स्वागत आज एक नई वीडियो के अंदर। आज चलते भाइयों मैसी टोचन करने के लिए। तो यार टोचन ले ले, पहले ट्रैक्टर खड़े हुए दोनों, एक मैसी 4x4, एक अपना स्वराज। टोचन ले जब चले और बहुत रेग वो तेरा का चल। टोचन बहुत हैवी टोचन है। 14-8-28 चल चल कर लायक हूँ ना। ट्रैक्टर है दलीप। अच्छा दादा ले लियो। अच्छा रिकॉर्ड ला गुल्लू। वीडियो की बनाऊंगा, रुक जा। ले अंदर ये भाई वीडियो है, लाइक कर ले, देख लो रे। फोर बाई टू कर ले पहले, 4x2। हाँ दोबारा 4x4 कर देंगे भाइयों। पहले 4x2 है, वो तो है ही 4x2। ये 55 HP है, वो 50 HP है। और उस पर हमारा ड्राइवर बैठा है अरुण चौधरी। ड्राइवर ये भी कम नहीं है। टोचन कंप्लीट। अपने भाई रोहित कदी छोड़ दे रेस। 4x4 ठीक है जगह। ये 4x4 है। दोस्तों इस पर वेट बैठा दिया है। इस पर वेट बैठ गया है भाई पूरा।
रेस छोड़ दे, रेस छोड़ दे, रेस छोड़ दे। ग्रिप बना दी इसने। इसने एक बार जान लगाई थी। रेस छोड़ दे रेस। बना तुरबत बना ले वो। दोस्तों ग्रिप बना लेता है। चल भाई यार। आई तो कल चला सीटी लगवाइए जाएंगे सीटी। अब ना हो रहा तो चल। एंगल